अरे अरे बाप रे बाप, आज तो आखिर ये चाबी मिल ही गई। चलो आज तो कहीं घूमने जाती हूँ क्योंकि घर बैठे बैठे बोर हो गई हूँ। लेकिन रुको, ये क्या? यहाँ रोड के किनारे इस डिब्बे में क्या पड़ा है? चलो जल्दी से देखती हूँ कि आखिर इस डिब्बे में क्या है। अरे अरे बाप रे बाप, इसका वजन भी बहुत ज्यादा है। अब इसे घर ले जाकर चेक करती हूँ आखिर इसमें क्या होगा। अब इसे यहाँ रख देती हूँ, इस पर तो टेप भी लगा हुआ है। चलो अब इस ब्लेड की मदद से इसे हर तरफ से धीरे धीरे काट लेती हूँ। अब आखिर इसे खोल देती हूँ। अरे अरे ये क्या? इसमें तो मछलियाँ पड़ी हुई हैं। चलो अब जल्दी से इन मछलियों को एक एक करके निकाल लेती हूँ। लेकिन आखिर इन मछलियों को किस बेवकूफ ने ऐसे सड़क पर फेंक दिया होगा? चलो कोई बात नहीं, इन्हें मैं खुद ही पाल पोस कर बड़ा कर लूंगी।